गुड इवनिंग, आदाब एंड नमस्कार टू आवर लवली व्यूवर्स. वेलकम टू नीलम सक्सेनास पेज एंड वी आर ऑल हियर टू अनवेल आवर एंथोलॉजी शजर के छांव तले द पोएट्स स्क्रिबल क्यूरेटेड बाय आवर ओन नीलम सक्सेना चंद्रा. नाउ लेट मी फर्स्ट इंट्रोड्यूस यू टू माय स्वीट फ्रेंड and Hindi editor, Ritu Bhatnagar. Welcome, dear Ritu. Thank you, Veda. So nice to see you. Good evening, everyone. Good evening, Ritu. Ritu Bhatnagar, अनुवादक, संपादक और एक चित्रकार है. आपका प्रकृति प्रेम आपकी लेखनी और चित्रों में स्पष्ट परिलक्षित होता है. आप अब तक 48 हिंदी पुस्तकों का संपादन कर चुकी हैं. आपने CBSE पाठ्यक्रम की हिंदी पुस्तकों तथा शिक्षक दर्शिका पर भी काम किया है. आपके द्वारा अंग्रेजी से हिंदी में अनुवादित 3 पुस्तकों में आपके अनुवाद शैली को बहुत सराहना मिली है. चित्रकारी आपका बचपन का शौक रहा है, जिसने काल अंतर में आपके भीतर छिपे चित्रकार को मुखर रूप प्रदान कर दिया. आपके बनाए चित्र कई प्रदर्शनियों का हिस्सा रह चुके हैं और कई पुस्तकों के कवर पेज पर भी आ चुके हैं, और हम लोग ये सीक्रेट आपको बाद में बताएंगे. चित्रकला आपके लिए मेडिटेशन का सर्वोत्तम साधन है. पटन पाटन के शौक ने आपको संपादन और अनुवाद के क्षेत्र में सफलता दिलवाई है. वेलकम डियर रितु. थैंक यू मेघना. थैंक यू सो मच. थैंक यू रितु. थैंक यू सो मच. बट फ्रॉम हियर आई टेक दिस अपॉर्चुनिटी ऑफ वेलकमिंग डियर वहीदा, माय फ्रेंड एंड माय कलीग. हम दोनों ने मिलके इस बुक को एडिट किया है. वहीदा इज अवर इंग्लिश एडिटर. शजर की छांव तले द पोएट्स स्क्रिबल की इंग्लिश पोएम्स की एडिटिंग करी है. एंड लेट मी इंट्रोड्यूस यू माय डियर फ्रेंड वहीदा. वहीदा हुसैन इज अ ब्लॉगर एंड एन अपकमिंग पोएट फ्रॉम जबलपुर, इंडिया. शी इज अ सीनियर सेकेंडरी स्कूल टीचर बाय प्रोफेशन एंड हैज अ पैशन फॉर राइटिंग शॉर्ट स्टोरीज. Her experience of teaching in school spans over 21 years. Her dream of social justice and equality for women reflects strongly in her poetry. She also believes that literature can play an important role in bringing awareness on issues like domestic violence and female feticide. She is also very active on different social media platforms. She has co-authored 2 anthologies, and her poems have been published in many e-magazines. And she is our English editor for our book, Shajar Ki Chhaon Tale, The Poet's Scribble. Thank you, Ritu, for such a beautiful introduction. Now, I would like to invite Anvi Srivastav. Hello, Anvi, and she is the youngest poet. Hello, Anvi. Hello. Please Hello. Unmute yourself. Yes. Hello, and Anvi is the youngest poet today, and she's a student, reader, and a rudimentary writer. Between homework, reading, suspense-filled novels, and doing a whole lot of nothing, she says, she enjoys writing the occasional poems and sipping black hot coffee. Wow. Being a big fan of thrillers, she finds peace in reading books from Hawkins, Agatha Christie, etc. Welcome, dear Anvi. Welcome. Thank you. Now over to you, Ritu. Yeah, now I'll welcome, Vahida, let us welcome our curator, Neelam Saxena Chandra. Yes. Hello, Neelam. Hi. Hello, Vahida. Hello, Ritu. Neelam. Hello, Anvi. Hello, viewers. Hello, contributors.
वैसे तो नीलम जी को के परिचय की कोई आवश्यकता नहीं है, उनकी शख्सियत खुद इतनी अक्षर परिचित है हम सभी के बीच में, फिर भी एक हमारा ये तरीका है। तो हम अभी नीलम जी को वेलकम करते हैं और उनको इंट्रोड्यूस करना चाहेंगे अपने व्यूवर्स से। नीलम सक्सेना चंद्रा हैज ऑथर्ड 5 नॉवेल्स, 1 नॉवेला एंड 8 शॉर्ट स्टोरी कलेक्शंस, 34 पोएट्री कलेक्शंस एंड 14 चिल्ड्रंस बुक्स। शी इज अ बायलिंगुअल ऑथर राइटिंग इन इंग्लिश एज वेल एज इन हिंदी। मोर देन 1500 ऑफ अ पोएम्स एंड स्टोरीज हैव बीन पब्लिश्ड इन वेरियस जर्नल्स, एंथोलॉजीज एंड मैगजीन्स। She holds a record with Limca Book of Records 2015 for being the author having the highest number of publications in an year in English and in Hindi. She has won several international and national awards. She was listed in Forbes as one of the most popular 78 authors in 2014. When she is not working or writing, she loves a game of table tennis, anchoring the programs, acting, walking, etc., besides large doses of laughter. That's a such a nice introduction. Really, she's an inspiration, and she is an inspiration for all of us. She's an inspiration for all of us. She is the main force behind this anthology, which we have been able to compile and put it in front of our readers. Yes. She is the curator of Shagun. I'm just means or a media, the real persons are the contributors and editors. That's true, but without the force or the binding force. The force, yeah, yes. It's very difficult. It's not possible. I mean, the people like me to come up. First, this is my first, so naturally, it's all her encouragement. Thank you so much. Now, next, I would like to introduce our guest, our special guest, Sadhbir Chadda ji. Namaste. Good evening, ma'am. Good evening. Namaste. How are you? Good evening, ma'am. Good evening, Sadhbir ji. Harbhara, namaskar. Hello to all of you, Neela, Manvi, Ritu, Vahida. God bless you all. Yes, let me give a brief introduction of her. Sadhbir Chadda ji is a Delhi-based author and poet. Her memoirs for God Loves Foolish People was awarded the Rural International Prize in 2017. Her second novel, Betrayed, is a highly acclaimed medical thriller, and Breeze is her first collection of poetry. Her latest published solo collection of poetry is Glass Doors, which has got great reviews by reader. Her stories and poems feature in more than 20 national and international anthologies. She has instituted the Nassim Prize for Excellence in Literature, which is awarded to upcoming writers in English prose and poetry. Welcome, madam. Welcome once again. Thank you, Vahida. Thank you so much for the invitation. And I want now to over give... to Ritu. Yes. Vahida, now I would like to welcome our next guest, Srimati Jyoti Kiran Sinha ji. She is joining us from Lucknow. Namaskar, Jyoti ji. Namaskar, Jyoti ji. Namaskar. आपका बहुत बहुत स्वागत है। ज्योति किरण सिन्हा, आप एक जानी मानी चिर परिचित कवित्री, शायरा, लेखिका, समाज सेविका, इवेंट ऑर्गेनाइजर हैं। पिछले 20 सालों से आप सफल सांस्कृतिक साहित्यिक आयोजन करती आ रही हैं। देश विदेश में आपने कई कवि सम्मेलनों और मुशायरों में हिस्सा लिया है। दूरदर्शन, NDTV, इंडिया टीवी, ई टीवी वगैरह में कई बार काव्य पाठ भी किया है और कई महत्वपूर्ण समसामयिक विषयों में नृत्य नाटिकाओं तथा शोज का लेखन, निर्देशन और सफल मंचन भी किया है। गत वर्ष 2019 में कुंभ में उत्तर प्रदेश सांस्कृतिक विभाग द्वारा पर्यावरण पर आधारित एक स्वरचित काव्यात्मक निर्देशित नृत्य नाटिका पावन धरती निर्मल गंगा का सफल मंचन करवाया आपने, और इसके अतिरिक्त अस्मिता, दास्ताने दिल बहुत चर्चित हुए।
अभी कोरोना साल में भारतीय संस्कृति, कला और कलाकारों के संरक्षण और सहयोग के लिए कई ऑनलाइन वर्चुअल कंसर्ट भी आपने आयोजित किए हैं, और वर्ल्ड हार्ट डे के उपलक्ष्य में हेल्थी लाइफस्टाइल पर सप्ताह भर के वर्चुअल प्रोग्राम्स का आयोजन भी आपने करवाया है। विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में कविताओं व लेख आपके प्रकाशित हो चुके हैं और लखनऊ के कई सामाजिक संस्थाओं से आप जुड़ी हुई हैं। आपकी लिखी हुई किताबें अनकहे एहसास व धड़कनों के नक्शे पा पाठकों द्वारा बहुत सराही गई है। आपका बहुत बहुत स्वागत है ज्योति जी, और हमें बताते हुए बहुत हर्ष हो रहा है कि ज्योति जी ने हमारे मेरे रिक्वेस्ट पे, मेरे पर्सनल रिक्वेस्ट पे अपनी कविताएं हमारे इस एंथोलॉजी में दी थी, और थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर। और आपने तो शजर के छांव तले में हमें भी थोड़ी देर सुकून दिया, इस छांव के तले हम भी बैठे, और मुझे बहुत खुशी सबसे मिलके। गुड इवनिंग टू एवरीवन। Good evening, ma'am. Good evening. Now, before unveiling our beautiful anthology, let me take some comments, because some of our co-authors have also joined us, like Anjali Shivastav ji has joined us, Nivedita has joined us, Surekha Sahu has joined us, then Seema Jain has joined us. All these are our co-authors. They have all joined us. And we are, it's a privilege for us that Santosh Bakaya ji, she has also joined us, and she is telling hi to Sadbi Chadda ji. So we are all very glad to have a co-authors with us also. We are not, they may not be enough in the frame with us, but they are with us. You can say that they are viewing us. So it gives us immense pleasure, and congratulations to them all. Now, coming back to our program, now let us, now it's time to reveal and unveil our book. And I would like our guests, Neelam and our sweet Anvi, to display the book. Come on. I think Anvi doesn't have the book as of now. Oh, no, it's all right. Yes. Now, yes, this is our book. Now, one, yes, I would. This is our book. I'm so sorry. Beautiful. I would like to bring them in, everyone in, just so that. Oh, I'm going to do this. Yes, ma'am. So this is our book. This is beautiful. So and you know, let me tell you first. Now, this is very important for me to reveal this, that this beautiful cover page is painted by our Hindi editor Ritu Bhatnagar. True. Thank you, Veda. Thank you. And I suppose in the background you can see her beautiful paintings also. Yes. Where she is sitting. She's very talented. Hmm? And no thank doubt you, about it. Now, coming back to our program, I would like our young guest, Anvi, a young poet, to read out a poem. Anvi? Welcome, Anvi. Yes. Thank you. This poem is called The Strength of a Woman. Tears dripping across the cheeks. Oh, she was so tired of being weak, of hearing those whispers, those horrible lies. Rage inside her, she built it up with strength, not price. They wanted to destroy her. She wasn't given a choice. Despite the cruel, deceitful things, she tried to find a voice. She endured and she suffered for every little girl with dreams. She fought and she bled, for her hope was to get her by seams. She wanted, no needed, a world where every single woman was heard. A revolution, a change, where a girl standing up wasn't strange. A society where being ambitious and strong for a woman wasn't considered wrong. And so, with resilience and fire burning inside, every single woman vowed to fight for their rights. Thank you. Wow, Anvi. Very beautiful, very beautiful. And very powerful. Delay. Coming from such a young girl. Young girl, really. Really, coming from such a young girl, very profound and very deep, I think so. And very mature to her age, like you can see.
beautifully, yeah. beautifully rendered also, Anvi. Thank you so much. Now over to Ritu. Now I would like Vahida to please say a few words about her experiences regarding this book. Thank you so much. Before that, can I just interrupt for a minute? Can you read the names of our contributors first? Yes, let's do that first. I'll ask Ritu to read out all the Hindi co-authors and I will read all English co-authors. Please. Yeah. Yes. ये बताते हुए पहले तो मुझे बहुत खुशी हो रही है कि इस शजर की छांव तेले द पोएट स्क्रिबल में करीब हमारे 50 से अधिक कवियों ने अपने सहयोग किया है और मैं हिंदी कवियों के नाम और कुछ जो कॉमन भी हैं जिन्होंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में अपनी कविताएं दी हैं उनके नाम हम पढ़ना चाहेंगे. सबको अपने साथ जोड़ तो नहीं पाए हैं, लिमिट है हमारे पास 6 लोगों की स्ट्रीम यार्ड पे, बट स्टिल आप सब हमारे साथ जुड़े हैं और जुड़े इस पुस्तक में बहुत खुशी हुई. सर्वप्रथम शुरू करती हूँ श्रीमती अंजलि श्रीवास्तव, श्री अजय कुमार वर्मा मासूम, श्रीमती अनीता चंद, श्रीमती अनुपमा कड़वार, श्री अनूप जालान, डॉक्टर अपर्णा प्रधान, श्रीमती अलका निगम, श्रीमती आशु रात्रा, श्री उदय शंकर माथुर, श्रीमती रितिका शर्मा, श्री गणेश राजामणि अय्यर, श्रीमती गायत्री जोशी अरुणिमा, श्रीमती ज्ञान कुमारी अजीत, श्रीमती ज्योति किरण सिन्हा, श्रीमती दीप्ति सक्सेना, कुमारी देविका सप्रा, श्रीमती देविता निवेदिता रॉय, श्रीमती निशा सक्सेना, श्री निषाद सुरेश भिड़े, डॉक्टर पुष्पा सिंह, डॉक्टर पुण्यपार्थी नागपद्मनी, श्रीमती पूजा अग्रवाल, श्रीमती पूजा लाल, श्रीमती प्रीति भटनागर, श्रीमती प्रीति श्रीवास्तव, श्रीमती मनीषा अमोल, डॉक्टर मीनाक्षी मोहन, डॉक्टर रवि भाटिया, श्रीमती रिमझिम श्रीवास्तव, डॉक्टर रेणु मिश्रा, श्रीमती लीना खेरिया, श्री संजय गुप्ता आनंद, कुमारी सरिता त्रिपाठी, श्रीमती सीमा जैन, श्री सुनील जोशी, श्रीमती सुरेखा साहू, श्रीमती सुलक्षणा मिश्रा और श्रीमती हेमा श्रीवास्तव. Thank you so much. Now the English poets who have only contributed for English, because Ritu, she has read out even the names of the poet who have contributed for both Hindi and English. So I'll read out only English ones. I mean, the one which I left, Madam Padmaja Iyengar Peddi, Sir Mushtaq Berg, Madam Anupama Kadwad, Miss Sarah Mathur, Miss Richa Shivastava, Madam Rashmi Chaudhary, Madam Shail Raghuvanshi, Miss Isha Tambolkar, Madam Anish Amol, Dr. Meenakshi Mohan, Madam Barul Chadbar, Dr. Pragya Bajpai, Hema Ravi, Madam Rehma Ravi, Miss Parul Rastogi, Miss Anvi with us, she's with us, Dr. Purnima Kulkarni, Dr. Maitri Joshi, Sir Ganesh Iyer, Madam Nikita Saxena, Miss Triksha and Maria Hussain. So, and Seema Jain. Kudos to all. And congratulations. लेकिन इन सभी नामों में डॉक्टर सीमा जैन आल्सो डॉक्टर सीमा जैन जी हाँ. और इन सभी नामों में एक नाम ऐसा है जिसका नाम लेते हुए आज दिल भर आता है, मन भर आता है और हम सभी जितने भी इस पुस्तक से जुड़े हुए हैं, जितने भी लोग हम लोग सब आपस में कनेक्टेड हैं, वो सब हमारे सहयोगी प्रवीण रामटेक जी को बहुत आज यहाँ मिस कर रहे हैं. कोरोना काल में प्रवीण जी को क्रूर हाथों ने प्रकृति के हम लोगों से बहुत दूर कर दिया. वो उस समय हमारे इस पुस्तक से जुड़े थे जब ये सिर्फ एक परिकल्पना थी इस पुस्तक की और इसका मूर्त रूप आते आते वो हमारे बीच नहीं रहे. तो उनके लिए तो सबसे ज्यादा हम सब की ओर से भावभीनी श्रद्धांजलि है और उनको विनम्र हमारा नमन है. प्रवीण स्वर्गीय प्रवीण रामटेक जी. Anvi, you can leave now. Anvi, you can leave now. Anvi, if you want to leave, you may leave, beta. Okay, if you want to stay, you can stay. And if you want to leave, you can leave. Vahida ji, अब मैं आपको आमंत्रित करती हूँ अपने
अपने विचार और अपने शब्दों से. थैंक यू सो मच. थैंक यू. हेलो वहीता जी. यस यस यस. Now, really, I'm stuck now, you know, when your chance comes to speak, you are stuck. First of all, it was an honor and pleasure for me to work with two renowned personalities, I should say, my dear friend, Neelam Saxena Chandra and Ritu. It was a pleasure meeting you. Like, it didn't, you know, it was, I'm telling you from the bottom of my heart, Ritu, like, we have worked for the first time, but I like, ऐसा लगता है जैसे जन्मों जन्मों का साथ है वाला. बिल्कुल सेम है वहीदा जी, सेम है. Because it was really, yeah, we coordinated very well, and she was a big help to me. And of course, Neela was always there. But whenever I was stuck with something, I used to call Ritu up, how to do this, how to do that, and she was always there for me. So thank you so much. Then I would like to thank even our publisher Subir Kumar Pati, who is not present because of some incidents, because of some sad, I suppose, demise of his, demise in the family, I suppose. Thank you to him also for publishing it in a very short period of time. Because mostly I have heard, because it's my, but this particular, I can say that as a publisher, he has, mostly publishers are known to take a lot of time, but our experience was really very good. We had our book in our hands in a very short period of time. So I really thank him for this. And now I would like to read from the editor's desk, whatever I have written. And I would like to start with Rumi, my favorite poet Rumi. I would request the rest of us to mute. Yes, please. I would. Yes, please. I'll start with Rumi, as I said. While still in the cage of your being, behold the spirit bird before it flies away. Beautiful words by Rumi. I started like this. They say that life is a series of chance encounter. So true. I met my school friend and classmate after 3 decades in the school alumni function. And no doubt she is Neelam. We exchange numbers and remain in contact with each other, thanks to Facebook and WhatsApp. In 2017, I just started writing. She read one of my stories on Facebook and encouraged me to take writing seriously. Thank you for that, Neelam. And this chance encounter with her opened many doors for me. During the lockdown period 2020, she started with the Literary Warriors group on WhatsApp and encouraged the budding poets to share their creative pieces in the group. And from here, the idea of anthology was born. She encouraged me to be the editor, the job which I have never done before. But I accepted, and there was no looking back as I'm sitting here. Now, I've given a brief introduction here. The poet opens her eyes to a beautiful vista of God's love and creation. He is a voice of many broken souls. He makes the world as one entity, and there are no boundaries, no walls, and no limits. The poet's imagination soars high and reaches the subconscious mind of the readers. And poets from across the globe have contributed to the bouquet of verse for Shajar Ki Chhaon Tale, the poet's scribble. The collection covers a myriad of emotions, thoughts and genre. There is no age bar. You will find poets like Anvi, the youngest of all, to age 70 in one frame, expressing their inner feelings and emotions. Some verses flow freely like the stream, and others are well crafted, reflecting the philosophy of life
and even mundane things in life. The poems are full of imagery and symbolism. As you turn pages, you will be awed by the lurid poesy which simply bow down humbly to the Lord of the universe. It will be a treat for the readers to read our young poetesses as they pen down their observations and to see the world through their eyes. And as this is just the beginning, as Robert Frost says, the woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep and miles to go before I sleep. And miles to go before I sleep. Thank you. I'll just please unmute yourself, everyone. Yes. Very well stated, Vahida. That was wonderful. That was wonderful. Madam, please unmute yourself. Jyoti, madam. Jyoti. Yes, okay. Ma'am, please unmute. Yes, yes. Yes, I have to. Now, I'll request Ritu to say a few words. Not few words, you can speak like as I spoke. Yes, thank you, Vahida. And mera bahut bahut naman hamare avishisht atithiyon ko, Sadbir ma'am ko aur Jyoti ma'am ko. हमारी प्रिय क्यूरेटर नीलम सक्सेना को फिर से एक बार बहुत सारा मेरा प्यार और अब मैं और उनको बहुत बहुत उनका स्वागत है. वहीदा को तो मेरा बहुत सारा प्यार है ही और हमारे सभी सहयोगी कवियों को हम सभी पूरी हमारी एडिटोरियल टीम की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद और शुभकामनाएं. हार्दिक बधाई इस शजर की छांव तले द पोएट स्क्रिबल को सक्सेस बनाने के लिए और अपनी बहुत अच्छी कविताएं इसमें देने के लिए. सभी कवियों ने सभी कवि मेरे हमने जब उनकी कविताएं पढ़ी तो सभी की कविताएं एक से बढ़कर एक हैं. मुझे पूरा यकीन है कि पाठकों को इसमें पढ़ी अपनी कविताएं बहुत अच्छी लगेंगी सभी की. और बहुत मैच्योरिटी है कविताओं में और किसी में हास्य है बहुत ही इंटरेस्टिंग. किसी में ऐसे मेटाफर्स यूज किए गए हैं जो कि आप जब पढ़ेंगे तो रियलाइज करेंगे कि मतलब ऐसा भी हो सकता है. तो शुरुआत करते हैं. मेरे कुछ शब्द हैं जो मुझे बहुत इस काव्य संकलन को बनाते समय मन में आए तो वो मैंने अपने शब्द कुछ इसके कवर पेज पे लिखे हैं वो आपको पढ़ के सुनाना चाहूंगी. कविता कवि की कल्पना की उड़ान होती है, उसकी संवेदनाओं की जुबान होती है, जिसका मस्तिष्क में मंथन हो और दिल से जो कही जाए वो ही कागज पर उतर कर कवि की पहचान बनती है. कविता आखिर है क्या? कविता अपने भावों को प्रकट करने का एक बहुत ही सचेत और सक्षम और सशक्त माध्यम होता है. समय के उस पल में कवि के मन में उठे जो भाव होते हैं वही कविता का स्वरूप ग्रहण करके उसकी लेखनी से निकलते हैं. यूं तो जो है कविता कवि की कल्पना में जन्म लेती है लेकिन किंतु कवि की लेखनी से जो निकलता है वो यथार्थ के बहुत कहीं ना कहीं बड़ा करीब होता है. कवि की भावना इतनी उत्कट हो जाती है कि वो कविता पर कवि की विचारधारा का गहन प्रभाव पड़ता ही है. विचारधारा शून्य कोई भी नहीं होता. कवि का परिवेश, वो काल जिसमें वो जी रहा होता है, सब कुछ उसकी संवेदनशीलता को प्रभावित करता है. और ये सब कुछ आपको हमारी इस पुस्तक शजर की छांव तले द पोएट स्क्रिबल में मिलेगा. इसमें 50 से अधिक कवियों की रचनाएं हैं और ये एक द्विभाषी संकलन है. इसकी विशेषता है कि ये एक द्विभाषी संकलन है. इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों में कविताएं हैं. इस काव्य संकलन में दुनिया भर से हमारे कवियों ने देश विदेश से अपना योगदान दिया है वो. और जीवन में अपने अलग अलग पड़ाव पे खड़े कवियों ने, कोई अपने बचपन में है तो कोई अपने प्रौढ़ावस्था में है, पूरे स्पेक्ट्रम है कवियों का. कोई इसमें कहीं पे नौजवानों का जोशीला अंदाज मिलेगा आपको तो किसी प्रौढ़ व्यक्ति का धैर्य भी है. इस काव्य संकलन के माध्यम से कुछ प्रतिष्ठित और कुछ उभरते हुए कवियों ने अपनी रचनाओं को पाठकों तक पहुंचाने का सुअवसर मिला है. और इस पहल के लिए मैं वर्तमान पीढ़ी की हमारी प्रख्यात लेखिका सुश्री नीलम सक्सेना चंद्रा जी को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगी जिनके मार्गदर्शन और नेतृत्व में इस पुस्तक का स्वप्न आज पूर्णता प्राप्त कर सका है.
इस काव्य संकलन में अंग्रेजी कविताओं का संपादन, जैसा कि मैं पहले भी आपको जिक्र कर चुकी हूँ और अब तक हम सब जान चुके हैं, उसका संपादन सुश्री वहीदा हुसैन जी ने किया है। और शजर की छांव तले को हमारे पब्लिशर श्री सुबीर पाती जी हैं और वो शुभारंभ पब्लिकेशन से हैं, और उनके असमस्त टीम को मैं बहुत उनका आभार व्यक्त करती हूँ। उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, बहुत सुंदर पब्लिशिंग किया है, बहुत अच्छी बुक तैयार करी है। और इस आशा के साथ कि हमारे पाठकों को ये पुस्तक पसंद आएगी और उसको इनका सबका स्नेह मिलेगा, हमारे कवियों को जिन्होंने इसमें अपना कंट्रीब्यूशन दिया है उन सब की कविताओं को स्नेह मिलेगा हमारे पाठकों का, मैं सभी पाठकों का, अपने कवियों का और इस समय अपने साथ जुड़े दर्शकों का बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ। सभी कवियों को उनकी उज्ज्वल काव्य यात्रा के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। थैंक यू वहीदा, थैंक यू। अनम्यूट करो वहीदा, अनम्यूट करें। नाउ थैंक यू रितु, थैंक यू सो मच, एंड नाउ आई वुड कॉल आवर क्यूरेटर टू डू अस द ऑनर्स, नीलम सक्सेना चंद्र, द क्यूरेटर ऑफ शजर की छांव तले, द पोएट्स स्क्रिबल। थैंक यू डियर वहीदा। थैंक यू डियर वहीदा, गुड इवनिंग सतबीर जी, ज्योति जी, द एडिटर्स ऑफ शजर की छांव तले, रितु एंड वहीदा, एंड डियर फ्रेंड्स हु हैव जॉइंड अस एंड द कंट्रीब्यूटर्स। आज की शाम ये शजर की छांव तले हाथ में पकड़े हुए बड़ा अच्छा लग रहा है, एक खुशी सी जहन में हो रही है और होठों पे मुस्कान है, क्योंकि ये हमने कुछ, जैसा कि वहीदा और ऋतु ने बताया कि हम लोगों ने करीब एक साल पहले लॉकडाउन के दौरान ये लिटरेरी वॉरियर्स ग्रुप बनाया था, और अचानक एक ख्याल आया कि क्यों ना इस ग्रुप का एक ऐसा कोई गिफ्ट हो जो सब पढ़कर उस वक्त को याद करें और मुस्कुराएं। तो जो है ये एक ख्याल मात्र था, और मैंने एक दिन ग्रुप में लिखा तो सभी लोगों में जो भावना थी उसे देखकर हम धीरे धीरे से शेप देते रहे। तो इसमें जैसा कि ऋतु ने कहा, हम प्रवीण जी को बहुत याद करेंगे क्योंकि उन्होंने इसमें इसको इसका जो प्रारूप है वो बनाने में बड़ी मदद की थी, और उसके साथ ही हर पोएट जो है एंथुजियास्टिक लग रहा था कि उन्हें लिखना है, और जो है सब लोग इसमें जुट पड़े। तो अब मैं कुछ ऐसी ही कहानियां सुनाऊंगी अपनी एक कविता पढ़ने के पहले, कि इसका नाम शजर की छांव तले द पोएट्स क्रिबल, ये कुछ अनूठा सा नाम है नहीं, तो ये कैसे हमने लिखा, सबसे यानी कैसे इसका चयन किया। हम सबसे पहले सब सोचने लगे कि एक कवि लिखेगा कहाँ अगर उसको चॉइस दी जाए। ये सही है कि आजकल हम लोग अपने कमरों में बैठ के लिखते हैं, परंतु या तो नदी किनारे लिखेगा या पेड़ के नीचे लिखेगा। अब ये पेड़ जो है नदी के किनारे भी हो सकता है, तो चूंकि हम लोग सब नेचर से उस पीरियड में बहुत कनेक्ट हो रहे थे, और मैं तो हरदम ही कनेक्टेड रहती हूँ, तो हमने कोई ना कोई नेचर की चीज लेने की सोची, और उस तरह से ये शब्द शजर जिसका मतलब है पेड़ वो हमारे टाइटल में आया। और चूंकि ये हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा की कविताओं का संलग्न था, तो हमने इसमें द पोएट स्क्रिबल ये वर्ड उसके आगे जोड़ा। और एक तरह से ये जो टाइटल है ये बड़ी इंस्पिरेशनल है, इसके बारे में मैं अपनी चार पंक्तियां पढ़ना चाहूंगी, कि उस सूखे शजर में भी प्राण थे ये कहां कोई जान पाया, उस सूखे शजर में भी प्राण थे ये कहां कोई जान पाया, जब जग उठी उसमें जीने की ख्वाहिश उसके नए रूप में कहां कोई उसे पहचान पाया। तो ये जो शजर होता है या पेड़ होता है,
इसे आप देखेंगे कि गर्मी में मुरझा जाता है, परंतु जब मौसम बेहतरीन हो जाता है, जैसे आजकल सावन का मौसम है, तो ये फिर से लहला उठता है। तो ये कुछ इंस्पिरेशनल थीम भी था एक तरह से, और फिर इसको ऋतु ने इस कल्पना को एक पेंटिंग के रूप में आप सभी के सामने पेश किया है। तो इस तरह से बनी हमारी शजर की छांव तले। हमने इसके पोस्टर्स कई जगह सर्कुलेट किए थे, और हमारे ग्रुप के अलावा और भी लोगों ने इसमें कंट्रीब्यूट किया, और वो सब हमारे ग्रुप के लोग बन गए। और ये किताब आज आपके सबके सामने होल्ड करते हुए बहुत खुशी हो रही है। और जहां तक एडिटर्स का सवाल है, ऋतु तो मेरी हिंदी की कई पुस्तकों की एडिटर रह चुकी है, शायद 20-22 पुस्तकों की, तो वो तो एक नेचुरल चॉइस थी ही। और उसके साथ अब इंग्लिश एडिटर को चूज करना था, तो जो है पता नहीं क्यों मुझे स्ट्राइक किया कि नहीं, वहीदा इस कार्य को बहुत अच्छा कर सकती है। क्यों क्या क्या किया ये मैं भी नहीं जानती, बस कुछ चीजें अकस्मात ही हो जाती हैं, तो अकस्मात ही हुआ। और ये इतनी अच्छी टीम बनी, और सभी में बहुत अच्छा कोऑर्डिनेशन था, और फिर हम पब्लिशर की खोज में थे, तो सुबीर पति से बात हुई, और ये हमारा सपना, सभी का सपना, हमारे लिटरेरी ग्रुप्स का, वॉरियर ग्रुप का सपना साकार हुआ। तो मैं एंड करना चाहूंगी अपनी एक कविता पढ़कर, हिंदी की ही कविता पढ़ूंगी। कविता का शीर्षक है बुद्ध बनना। एक आधा अधूरा भंवर घूम रहा है दिलो जहन में, न जाने कब से, न जाने कैसे, न जाने क्यों, मैं बन जाना चाहती हूं एक बुद्ध, प्राप्त कर लेना चाहती हूं परम शांति इसी जन्म में, एक ऐसा सुकून जो न किसी के आने से आए, न किसी के जाने से चला जाए, बस ठहरा रहे मेरे मन में किसी सीमा के बिना। अपने मन के अंदर न जाने कितनी यात्राएं कर चुकी हूं, न जाने कितनी बार विचलित होते मन को शांत कर चुकी हूं, शायद मैं बन गई हूं वो रेत जो समंदर की लहरों के आने से भीग तो जाती है, पर फिर अपने स्वरूप में वापस आ जाती है, शांत और ठहरी हुई। नहीं जानती कि यह आधा अधूरा भंवर मुझे किस ओर ले जाएगा, पर जो भी होगा अच्छा ही होगा, हो सकता है अभी नहीं तो कभी ना कभी मैं बुद्ध बन ही जाऊं। तो ये थी मेरी कविता, और इसके साथ ही मैं वापस हैंड ओवर करती हूं वहीदा को, और ज्योति जी और सतबीर जी को खास धन्यवाद देते हुए कि हमारे इस खास मौके में आप लोग हमारे साथ जुड़ी और इस कार्यक्रम में चार चांद लग गए। बहुत बहुत शुक्रिया। नाउ आई इनवाइट सतबीर चड्डा जी टू डू अस द ऑनर्स, प्लीज मैडम। And thank you so much, Neelam and your whole team, for inviting me for the launch. And I'm so happy to be here for the launch of this amazing book, Shajar Ki Chhaon Tale, or The Poet's Scribble. It is an ambitiously brought out anthology involving over 50 poets, Indian and international, Hindi and English, which is by itself a mammoth exercise. Both the Hindi editor, editorial by Ritu Bhatnagar, and the English one by Vahida Hussain, share the intention of bringing out some known and some unknown poets before the readers. The book aptly begins with a tribute to Praveen Ramtek, a very soft-spoken, learned and sensitive poet. His poems seem to question destiny, as in Lakeerein, he says, Kya hum sabke
हथेली पर एक सी ही लकीरें हैं. एंड सो सून ही मेट हिज सैड डेस्टिनी. आई एड माई ट्रिब्यूट्स टू द नोबल मैन. Several aspects of life are touched by the poets here, covering a vast range of topics. They talk of life and death, of misogyny, social inequality, of love. They express widely on this platform. And why not? Poetry is the art of expression. One sees many unshared thoughts and experiences finding their way out in poetry. And each poem becomes a prayer. The recent pandemic-ridden, fear-ridden, claustrophobic years universally have taken a toll on feelings, emotions, and words. And they peep out of several poems, which is good as the expression is very therapeutic. I am amazed at the vision, clarity and sensitivity of young, in fact very young poets, some in their teens. They have written very mature poems and have a good command on the language too. I congratulate all the contributors whom I loved reading. I wanted to refrain from mentioning names, for all here are on an equal footing. But I do wish to read some snatches from these verses, as Vaida has called them, the bouquet of verses, which have really touched me. कविताओं के कई भाव और रस मैंने अनुभव किए. किताब को शजर की छांव तले पढ़ते हुए कोई नारी पर होते अत्याचार पर दुखी है, कोई यादों के कशीदे बुनते हैं. बहुत ही एक तो मैं नाम लेना चाहूँगी गायत्री जोशी अरुणिमा का, उनकी बहुत ही मार्मिक कविता है वो चुप हो गई. मतलब ये एक लाइन ही आपको कहने के लिए काफी है, वो चुप हो गई. देन देयर इज अनूप जलान, उनकी एक बहुत ही सुंदर है रचना गोपेश्वर लीला, इसे मैं जरूर पढ़ना चाहती हूँ. यह एक बहुत अच्छी लेखनी की मिसाल है, लय में, तुकबंदी में, भाषा में बहुत ही बेहतरीन रचना है. ये दर्शाती है कि भगवान शंकर गोपी का भेष बनाकर नृत्य करने गए कृष्ण की लीला देखने को. तो मुझे अनुमति दीजिए मैं ये कविता आपको पढ़ के सुना सकूं और आप इसे एंजॉय कर सकें. तज महेश जोग भेष आज बने नारी, ब्रजबाला रूप धरे शंकर त्रिपुरारी. बाघांबर त्याग पहन पचरंगी सारी, सोलह श्रृंगार करे भस्म भूषण धारी. लीनी पद डगर छोड़ नंद की सवारी, सिर पर धर गगर तरे चले गंग शिखर धारी. जमुना तट बंसी बट नाचत बनवारी, देख देत डमरू ढल कर तल सौतारी. हर के संग हर गिरीश के संग गिरिधारी, नटवर नटराज संग कैसी छवि न्यारी. निर्तत गोपेश्वर गोपाल गोप नारी, निर्खत मन बार बार जावत बलहारी. लास्ट टू लाइन्स आर सो ब्यूटिफुल. निर्तत गोपेश्वर गोपाल गोप नारी, निर्खत मन बार बार जावत बलहारी. Isn't it amazingly beautiful? Yes, it's amazing. Then I also want to mention Nivedita Rai's Roo. उनकी कविता रू बहुत ही संवेदनाजनक है.
लेकिन सारी कविताएं मैं नहीं पढ़ सकती। रवि भाटिया जी बड़ी सादगी से एक आम इंसान की गहरी चिंताएं प्रदर्शित करते हैं अपनी कविता इंतजार में। और मैं एक और ये अभी हिंदी में पढ़ना चाहूंगी जो बहुत मेरे दिल को छू गई, मीनाक्षी मोहन, डॉक्टर मीनाक्षी मोहन की कविता मेरे पापा का वो पुराना रुमाल, और आपको कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं ये छुएगी। लेट मी रीड इट प्लीज। मेरे पापा का वो पुराना रुमाल, मेरे पापा का वो सफेद सा पुराना रुमाल, आज पुरानी चीजों के बक्स में लिपटा सिमटा मिला। सालों पहले की गांठ आज भी लगी थी, खोला तो उसमें हल्दी के कुछ टुकड़े, पीले रंग में धुले चावल और कुछ रुपए आज भी बंधे पड़े थे। वो पुराना किनारे से कुछ फटा सा रुमाल कितनी यादें बिखेर गया। गंगा किनारे दादा दादी का बंगला, शादी की चहल पहल शहनाई की गूंज में, फूल बत्तियों से सजा नई दुल्हन सा लग रहा था। नाते रिश्तेदारों का हल्दी संगीत और उपटन की रस्म, वो हंसना हंसाना और छेड़ना कितनी यादें बिखेर गया। मेरे पापा का वो पुराना रुमाल, शादी के मधुर संगीत में सीता सी सजी मैं फूलों और पीली साड़ी में, फिर रस्में सात फेरे पंडितों के श्लोक और कन्यादान, कितना कुछ कह गया मेरे पापा का वो पुराना रुमाल। फिर विदाई की घड़ियां एक नए सफर का नवयोग, माँ बहन भाई नाते रिश्तेदारों से गले मिलना, अपने आंसुओं को थामे मेरे पापा का वो स्नेह भरा आशीर्वाद, मेरे सिर को हल्के से सहला गया जैसे कह रहा हो बेटी खुश रहना, बेटी खुश रहना। दादी ने मेरे आंचल से बांध दिया मेरे पापा का वो रुमाल, यह शकुन है। सात समुंदर पार का वो सफर, माँ बाप भाई नाते रिश्तेदार, मेरे दादा दादी का वो बंगला, मेरा पीहर मेरा देश सब पीछे छूटते चले गए। मेरे पापा की वो पहचान, उनका वो रुमाल मेरे चला आया। आज बरसों बाद ना तो वो पीहर की चौखट है, ना मेरी दादी की कहानियाँ, कहीं खो गई मेरी माँ की वो स्नेह भरी मुस्कान, कहाँ है मेरे पापा की वो सौम्य पहचान। अपनी नम आंखों से उस रुमाल को अपने गालों से लगा लिया, यही एक बची थी पुरानी पहचान। मेरे पापा का बरसों पुराना रुमाल, अपनी गांठ में समेटे पुरानी यादें आज भी मेरे पास है। मेरे पापा का बरसों पुराना रुमाल, अपनी गांठ में समेटे पुरानी यादें आज भी मेरे पास। इतना मन को छूने वाली ये कविता थी कि इसको मैं छोड़ नहीं पाई। मूविंग ऑन टू द इंग्लिश सेक्शन, नीलम सक्सेना चंद्रा's पोएम Those Footsteps impressed me, for she makes light of our fears. As an old line by Arthur Clough comes to my mind, you know, he says, if hopes were dupes, fears may be liars. If hopes were dupes, fears may be liars. This is a part of his, say not the struggle, not
So this again is the same theme, and I will certainly read this. I cannot read this because it brings out so much positivity. She shows you the way to sunshine and cheer out of all the gloom. Neelam Saxena Chandra's Those Footsteps. As I lie down on my bed in the dark night, as I lie down on my bed in the dark night, sleep eludes me as it has been doing since last few days. Today, even the moonlight is missing. As I twist and turn on the bed, I can hear a few footsteps walking away. I can hear a few footsteps walking away. Who is it? I peep through the window. I can't see anyone. Arisa. I can't see anyone. But I can still hear the footsteps in the eerie silence that has enveloped the atmosphere. Has happiness decided to leave someone? Has happiness decided to leave someone? Or are they retreating footsteps of someone's love that's become old and is decaying little by little? There are footsteps that of repose, disturbing energy days. Now I can see the shadow with a long black overcoat and a sauntering merry. I that the frightfulness. Think that is the frightfulness. That's going. Are the merry going to be back soon? With the peaceful thought of gaiety finally returning, I lie down on my bed once again, and I finally sleep well after long, and wake up to a sunny morning that embraces me tight. So that is sunshine and cheer from Neelamji. Going further, there's so much else to talk about, you know. Vaida Hussain's Wow, Baba, Don't Kill Me. It tugs at the heartstrings. Such a wonderful poem. And young Maria Hussain's poem, The Ocean. It had me spellbound for its profound lines. Mushtaq Barq's poem, Lethality. It stands out for its metaphoric and powerful presentation. Padmaja Iyengar, whom we all call Paddy with Love, her poem, Benevolence, shook me with its sincerity and the truth of sharing. Now tell me, Vahida, do I have time to read one more poem or two? Vahida, you need to unmute. Yes, yes. Madam, we're running short of time. you can read one poem. Yes, sure, yes. Sure. That is really important because yes, ma'am. Please. This is a voice that stands out, is a Bodo poet from Assam, whose short poem is dripping in pain, and it left me with goosebumps. I will just take a minute to read this. Yes, please. The poet is Rashmi Chaudhary from Baksa, Assam. Spring, not spring. Spring, not spring. Under the spring of blood, I cried. I had to. Till my heart
burned listening to your words. In the foot of the valley, hidden in the looking for thoughts in the caged mind, I bathed the spring of blood. I bathed in the spring of blood, but my blood is not red like yours, but black, dark. In the gift you gave me, instead of flowing, it was dripping. I showered in that spring, not spring, under the spring of blood. Doesn't it give you the good? Yes. Finally, I will round up. I want to acknowledge the excellent editing. It is absolutely flawless and it has given us a very fine product. Congratulations to both Ritu and Vahida. And thank Neelam, you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you so much. Thank you so much, ma'am. Thank you. Yes. Thank you. It comes from you. So, really makes a lot of difference for us. Yeah, it makes lots of difference for us. I think everybody to become a poet, to write, to rise, and to shine. Neelam, I want to say something very big. You are acting like a Paras, which is creating gold. Very rightly said. God bless you. Thank you so much. Thank you so much. I think we both keep inspiring each other and we have a different kind of bond that began when we met in Delhi and it continues despite the distances. This is an exceptional collection and I wish all of you who edited, curated, all of you who contributed lots of creativity, good health, and a lot of happiness. Aur jaise ke iska shirshak hai, shajar ki chhaon tale. Main prarthna karti hu ke Ishwar aap sab apne aashirwad ki thandi chhaon mein rakhe aur aap phoolo phalo, khush raho. God bless you all. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you so much. Thank you. थैंक यू इस सबके बीच में मैम की इतनी प्यारी बातों के बीच में एक बहुत इसी के साथ में खुशखबरी भी अभी शेयर करनी है कि इंडिया हैज वन इट्स फर्स्ट गोल्ड मेडल इन ओलंपिक्स इन जैवलिन थ्रो मेन दैट इज व्हाट इट्स अ बिग होप आई कांट स्टॉप मेन आई सॉ द कमेंट ऑफ रेनू and then Ankita Saxena and I was really very happy ki wow I was going to share and Ritu shared I couldn't stop myself. बहुत देर से गुनगुना रही थी कि बना सके हम सबको मुबारक हो बहुत पहला गोल्ड मेडल बिल्कुल जी हाँ इट्स अ प्राउड मोमेंट फॉर ऑल ऑफ अस ऑल इंडियंस यस मैडम नाउ मूविंग ऑन टू आवर नेक्स्ट स्पेशल गेस्ट आवर मैडम ज्योति सिन्हा जी प्लीज डू अस द ऑनर्स वेलकम मैम नमस्कार वेलकम नमस्कार गुड इवनिंग एवरीवन और अब चूंकि समय बहुत कम बचा है और बहुत सारे हमारी बातें जो हम सब शेयर करना चाहते थे वो हो चुकी है और बस मैं ये चाहती हूँ कि आप सभी को जो शजर की छांव में सुकून पा रहे हैं उन सबको मैं बहुत मुबारकबाद देना चाहती हूँ और चाहती हूँ कि ये छांव शजर की दिन दूनी रात चौगनी बढ़े और ये जो हमारा एक राइटर्स का ग्रुप है आपके सारे कवियों का और जितने भी रचनाकार साहित्यकार हैं इनका एक ये बढ़ता जाए ये परिवार बढ़ता जाए क्योंकि जैसे नीरज जी कहते थे कि मनुष्य होना भाग्य है पर कवि होना सौभाग्य तो हम सब कवि हैं तो क्योंकि हम एक लेवल ऊपर है क्योंकि हम अपनी संवेदनाओं को
प्रकट कर सकते हैं, अभिव्यक्त कर सकते हैं। हमको ऊपर वाले ने वो नजर दी है जो हम हवाओं में लिखे हुए अल्फाजों को, शब्दों को पढ़ सकते हैं, जो अनकहे एहसास होते हैं। क्योंकि जो कविता है वो एक हमारे मन के अंदर का मौसम बयां करती है। हम कब कब एहसास की भीगी भीगनी बारिश में भीगते हैं, कब दर्द की धूप में जलते हैं, या कभी कभी अपनी ही वहमो गुमा या सर्द सोच की में ठिठुरते हैं। तो सारे मौसम ये जो है वो हमारे मन की जमीन पे अंकुरित होते चले जाते हैं और फिर एक शजर बन के, कविता का एक शजर बनता है जो आपके सामने है। आपकी ये किताब बहुत खूबसूरत है। मैं नीलम जी आपको, आपकी पूरी टीम को, वहीदा जी, रितु, मतलब इतना खूबसूरत आपने ये जो गुलदस्ता दिया है, इतने खूबसूरत जो शजर ये दरख्त उगा है सबके एहसास से, ये इसके लिए मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देती हूँ। और चूंकि सतबीर जी ने बहुत सारी बातें कह दी और सारी कविताएं भी पढ़ दी हैं, टाइम भी नहीं है कि मैं अपनी फेवरेट कविताएं पढ़ सकूं, पर चूंकि हम सब जो जिसको ऊपर वाले ने थोड़ा सा एक विजन दिया है कि हम लिख अपने आप को अभिव्यक्त कर सकें, क्योंकि कोई भी जो आर्ट होती है वो हमको जीने का शऊर सिखाती है, जीने का सलीका सिखाती है, चाहे वो पेंटिंग हो, चाहे म्यूजिक हो, चाहे राइटिंग है। तो हम सब जिंदगी को खूबसूरत तरीके से, खूब शऊर से जी रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। और आज मुझे लगता है इस दुनिया को जरूरी है कि हम सलीकेदार लोग हों, शऊरदार लोग हों, और खास तौर पे आर्ट से, लिटरेचर से जुड़े हुए लोग हों। क्या कहा जाए कि कविता का, चूंकि मन का हमारी जो आकाश है वो अनंत है, हमारी कल्पना अनंत है, तो हमारा जो मन का आकाश अनंत है, तो हमारी कविता का भी जो आकाश है वो बिल्कुल अथाह है। और मैं बता दूं कि कविता समझना सबके बस की बात नहीं है, जैसे कविता लिखना सबके बस की बात नहीं, वैसे कविता समझना भी सबके बस की बात नहीं है। बहुत मुश्किल होता है कि कविता के उस मर्म को समझना और उसको हम एक शब्दों में बांधना, एक डिसिप्लिन में बांधना, कविता हमको कविता के आंचल में बांधना बहुत ही कठिन है, एक साधना की तरह। अगर हम कहते हैं कि हम केवल शब्दों का जाल बिछा रहे हैं, फ्लावरी लैंग्वेज दे करके और हम कविता कर रहे हैं, वो कविता नहीं होती है अगर जब तक उसके अंदर कोई फीलिंग ना है। अभी आपने सुधीर जी ने जो सुनी पढ़ी, मेरे पापा का रुमाल, हर सब हर की आंख में आंसू आ गए, नमो गए, ये कविता का मर्म होता है। और वो वहां तक पहुंचना है, वहां पे शब्दों की जरूरत नहीं होती, वहां पे केवल एहसास की जरूरत होती है। और सभी, मैं पढ़ रही थी, बहुत सारे लोग हैं, कुछ यंगस्टर्स हैं, कुछ बहुत सीनियर लोग भी हैं, और सबके एहसास ऐसे हैं जो दिल में सीधे घुस जाते हैं। आपको मैं बताऊं कि मैं जल्दी से कुछ बताना चाहूंगी जी, आई कुड यूज, आई थिंक जी, तो मैं कुछ एक हम सब जो, मैं एक छोटी सी गजल चार पांच शेर पढ़ देती हूँ, टाइम नहीं है आपके पास जी, तो कितना टाइम है मेरे पास वहीदा जी? आप एक, ओके, तो मैं ऊपर वाले से और हम सब जो राइटर्स हैं और कवि कवि हैं, ये दुआ करते हैं कि मैं एक गुनगुना के सुनाती हूँ आपको, छोड़ो थोड़ा सा शेर गजल के कुछ शेर समाप्त फरमाए। मैं कहती हूँ, ऐ खुदा देवो नजर जो पढ़ सके खामोशियाँ, ऐ खुदा देवो नजर जो पढ़ सके खामोशियाँ, गुनगुनाती है गजल क्या गुल से मिलके तितलियाँ, ऐ खुदा देवो नजर जो पढ़ सके खामोशियाँ, गुनगुनाती है गजल क्या
गुल से मिलके तितलियां अनकहे एहसास की मैं सुन सकूं कुछ सिसकियां अनकहे एहसास की मैं सुन सकूं कुछ सिसकियां मेरे पलकों पे थमे बादल करे सरगोशियां इन्हें जो कहते विस्पर करना अन कहे एहसास की कुछ सुन सकूं मैं सिसकियां मेरे पलकों पे थमे बादल करे सरगोशियां और जनाब घुल रही है तेरी चाहत की हवाओं में महक आप सबको नजर करती हूँ मैं कि घुल रही है तेरी चाहत की हवाओं में महक फूल खुशबू चांदनी सब है तेरी परछाइयां फूल खुशबू चांदनी सब है तेरी परछाइयां और हम और आप जैसे लोग जो अक्सर तन्हाइयों में लिखते हैं बातें करते हैं अपने आप से दो शेर उनके लिए सवाल फरमाए आप सब जुड़ेंगे इस शेर से मैं कहती हूँ कि मैं करूँ दीवार बातें तो सब मुझ पे हंसे आप सब दीवारों से बातें करते होंगे अक्सर कोई बातें करने वाला नहीं होता खासतौर के आज के माहौल में मैं करूं दीवार से बातें तो सब मुझ पे हंसे कौन मानेगा इन्हें ये है मेरी परछाइयां यानी हमारी अपनी परछाइयां हंस रही होती हैं हम पे कौन मानेगा इन्हें ये है मेरी परछाइयां ऐ खुदा दे वो नजर और ये शेर समाज फरमाए तन्हाइयों का जो आलम होता है वो मैं बताती हूँ आज कोरोना टाइम में शायद हो रहा था मैं कहती हूँ भीड़ यादों की लगी तो घर की वीरानी बढ़ी अक्सर ये कॉन्ट्रडिक्शन है यहाँ पे जब भीड़ लगती है तो वीरानी नहीं होती वहां पे रौनक होता है पर जनाब मैं कहती हूँ कि भीड़ यादों की लगी तो घर की वीरानी बढ़ी क्या तमाशा बन गई है अब मेरी तन्हाइयां क्या तमाशा बन गई है अब मेरी तन्हाइयां ऐ खुदा दे वो नजर जो पढ़ सके खामोशियां गुनगुनाती है गजल क्या गुल से मिलके शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद बस एक दो लाइनों में कि कविता क्या है मैं मेरा एक शेर है माई हस्बैंड इज अ कार्डियोलॉजिस्ट तो मैं कहती हूँ कि जो हमारे दिल की जो धड़कन है वो एक्चुअली जो ECG होती है ना वो क्या है मैं कहती हूँ उभरे हैं कागज पे दिल की धड़कनों के नक्शे पा कागज पे जो हमने किताब लिखी है शजर उभरे हैं कागज पे दिल की धड़कनों के नक्शे पा शेर क्या है जहन की आवारगी के कुछ निशान तो हमारा जहन जब फिक्र की गलियों में आवारगी करता है सोच के सहरा में तन्हा मीलों मीलों चलते हैं अश्कों के खारे सागर में गहरे खूब निकलते हैं तड़प तड़प के दर्द की बूंदें जब गिरती हैं इस दिल में तब समय के सीने में दिल बन के गीत धड़कते हैं तो समय के सीने में आप सब जो गीत बन के धड़के हैं ये धड़कन यूं ही बनी रहे और पूरा पूरा संसार पूरा आप सबके गीतों से गुंजार रहे यही मैं दुआ करती हूँ मैं सबकी पर्सनल नहीं बता पा रही हूँ कि कितनी सुंदर सुंदर कविताएं मैंने पढ़ी हैं मेरा काम सुधीर जी ने कर दिया बहुत बहुत धन्यवाद आपका सुधीर जी पर थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर एंड अपने शजर की छांव में कुछ देर सुकून देने के लिए धन्यवाद
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद ज्योति जी आपका, और बहुत मजा आया आपको सुनकर, और आपकी जो पकड़ है आपकी जो उर्दू पर और उस पर बहुत ही जबरदस्त है, और बहुत खुशी हुई हमको भी आपको सुनकर, बहुत मजा आ गया, एकदम रौनक आ गई, मतलब पूरे प्रोग्राम में एकदम रौनक आ गई है, शुक्रिया बहुत बहुत। और अब हम चलते हैं क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है अब। जी, मैं समझ रही हूँ। सो नाउ ओवर टू रितु फॉर द वोट ऑफ थैंक्स। रितु, थैंक यू वहीदा, इतना खूबसूरत गजल सुन के ज्योति जी बहुत मजा आ गया है, और सतबीर मैम की से समीक्षा सुन के अपनी पुस्तक की बहुत खुशी हुई, और हम मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारे साथ जुड़े हुए हमारे जितने भी कवि हैं और हमारे सभी दर्शकों को भी बहुत ही अच्छा लगा होगा। और इसी के साथ हम आज की इस संध्या को यहीं पे समाप्त करने की आपसे अनुमति चाहूंगी, इस बायोलॉजिकल बायोलिंगुअल एंथोलॉजी के इस शुभ बेला पे आप सबकी उपस्थिति ने इसको चार चांद लगा दिए हैं। मेरा बहुत बहुत आभार आप सभी के जुड़ने का, और मैं अपने सभी सहयोगी कवियों को उनकी साहित्यिक यात्रा के लिए बहुत उनको शुभकामनाएं देती हूँ, बहुत बहुत बधाई देती हूँ, और उम्मीद करती हूँ वो अपने इस सफर में बहुत आगे तक जाएंगे, और हम और वहीदा इसी तरह से उनकी पुस्तकों की एडिटिंग करते रहेंगे। ये हमारा अपना छोटा सा स्वार्थ है उसमें, लेकिन हम उसके साथ के साथ आप सब के लिए बहुत सारी गुड विशेस भी हैं सबके लिए कि आप लोग खूब आगे बढ़ें और इसी तरह से लिखते रहें। और एंड में मैं एक चीज कहना चाहूंगी कि जो लोग इस जिन लोगों को ये पुस्तक अच्छी लगी है, ये फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे उपलब्ध है, तो आप लोग इसे खरीद सकते हैं। कॉन्ट्रीब्यूटर्स को तो कॉपी मिलेगी ही। I'm so sorry कि हमें सबके कमेंट्स ले नहीं सकती और टाइम नहीं है, लेकिन आप लोग सब शामिल हुए हमारे साथ और जुड़े हैं, तो ये बहुत ही खुशी की बात है। नाउ लेट अस ऑल साइन ऑफ नाउ, इट्स हाई टाइम एंड वी हैड अ रियली वेरी गुड टाइम। थैंक यू ऑल, थैंक यू स्पेशल गेस्ट, बोथ द स्पेशल गेस्ट सतबीर जी, ज्योति जी, एंड थैंक यू नीलम सक्सेना। It's very difficult for me to say her full name because I have always been called caught in tongue twister. Yeah, that is what that is. So thank you, Neelam, and thank you, Ritu, and good night to everyone, and thank you for joining us. And once again, congratulations to all Indians for winning our first gold. तो हमारे शहर की जबलपुर की हमारी फैमिली के बहुत से लोग हैं इस बुक में, आज कई राइटर्स हैं, विमेन राइटर्स हैं, तो मैं सबको भी करती हूँ नमस्कार करती हूँ, और आप सबकी ब्लेसिंग्स और मोहब्बत यूं ही बनी रहे, सब लोग मिलते रहेंगे। नमस्कार, थैंक यू एंड गुड नाइट, साइनिंग ऑफ फ्रॉम नीलम सक्सेना पेज, थैंक यू, गुड नाइट, गुड नाइट, गुड इवनिंग एंड